इटावा के सैफई थाना क्षेत्र में खेत में ड्रोन गिरा। सैफई हवाई पट्टी पर कल से होने वाली है फ्लाइंग ट्रेनिंग के सर्वे के दौरान गिरने की संभावना जताई जा रही है। हालांकि किसी प्रकार का हताहत नहीं। टीम के लोग मौके पर पहुंचकर जांच में जुटे हुए हैं। हालांकि पुलिस मौके पर पहुंची और सभी एंगल से जांच कर रही है। ये खबर इटावा से, जहां सैफई थाना क्षेत्र में खेत में एक ड्रोन गिर गया। सैफई हवाई पट्टी पर कल से होने वाली फ्लाइंग ट्रेनिंग के सर्वे के दौरान गिरने की संभावना जताई जा रही है। लेकिन अच्छी बात यह है कि फिलहाल कोई हताहत की खबर सामने नहीं आई। टीम के लोग मौके पर पहुंचे और जांच में जुटे। पुलिस मौके पर पहुंची और सभी एंगल से जांच कर रही है।